हेलो गाइस, तो फाइनली आज मेरे पास है इंटॉर्क और इंटॉर्क BS6 वाला मॉडल है। और जिस मॉडल में किक भी नहीं आती थी, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये यहाँ आप चेक कर लो इसके क्लच कवर में, तो इस वाले मॉडल में किक भी नहीं है। और इस गाड़ी में प्रॉब्लम क्या आ रही है वो भी बता देता हूँ। तो इस गाड़ी में आ रही है इंजन नॉइस, और अभी जब मेरे पास ये गाड़ी आई थी तब ये स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो हमने 2-3 बार। तो गाइस, जब हमने इसका यहाँ से मैग्नेट घुमाया, तो नीचे से जब हमने 14 की टी से मैग्नेट घुमाया, तो ये गाड़ी एक दो बार स्टार्ट हुई और इसमें बहुत ज़्यादा इंजन नॉइस आ रही थी। तो उसी की वजह से अब इसको खोल के चेक करने वाले हैं। इसमें SCG सिस्टम है इस गाड़ी यहाँ से, तो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही है गाड़ी और स्टार्ट नहीं हो रही है। और दूसरी चीज़, इंजन नॉइज भी बहुत आ रही है। तो मैं इसकी नॉइज भी सुनाता हूँ आपको। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये BS6 वाला मॉडल है, यहाँ आप चेक कर लो। तो और इस वाले मॉडल में किक भी नहीं आती है, यहाँ भी चेक कर लो आप। ये देखो, इसका क्लच कवर में कहीं भी किक आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो इसकी साउंड सुना देता हूँ एक बार मैं स्टार्ट करके, पहले आपको आप इसकी साउंड सुनना। तो कर लेते हैं एक बार स्टार्ट। ये स्टार्ट होने में भी परेशान कर रही है। सही है, एक बार स्टार्ट करना है इसको। रुक जाओ, करिए स्टार्ट। तो गाइस, फाइनली ये स्टार्ट होने में भी ऐसा कर रही है। सेल्फ का बटन दबाने पर कोई रिस्पांस नहीं आ रहा है इस गाड़ी में। और इसको जब हम स्टार्ट कर रहे हैं तो आवाज़ भी बहुत बुरी आ रही है। अभी तो ये स्टार्ट हो नहीं पा रही है। इससे पहले मैंने एक बार बहुत कोशिश करके स्टार्ट करी थी, तो आवाज़ बहुत ही बुरी आ रही थी। अभी भी कोशिश करूंगा मैं एक बार स्टार्ट करूं, फिर आपको इसकी नॉइज सुनाऊं और क्या प्रॉब्लम है वो भी दिखाऊंगा। तो एक बार कोशिश करते हैं कि अगर स्टार्ट होती है, फिर उसके बाद इसका इंजन निकालेंगे बाहर। तो पहले मैं स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ इसको, फिर दिखाते हैं। तो गाइस, जैसे कि अभी हम सेल्फ लगा रहे हैं और आप इसकी आवाज़ सुनो कि इंजन से कैसी साउंड आ रही है। लगाना एक बार हो, ये जैसे अंदर कोई पार्ट टकरा रहा हो और इंजन फंस भी जा रहा है इसका। ये इस टाइप की कुछ आवाज़, बहुत बुरी आवाज़ आ रही है और ये स्टार्ट भी होने में बहुत परेशान कर रही है। अभी एक बार स्टार्ट हुई भी थी तो बहुत खट साउंड आ रही थी इसके इंजन से। और ये देखो आप, अभी भी आवाज़ सुनो कैसे आ रही है। तो इसी को चेक करने वाले हैं। तो इंजन इसका एक बार बाहर निकालना पड़ेगा। तो इंजन निकाल लेते हैं, फिर खोल के चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और आपको भी दिखाएंगे। फाइनली अभी इंजन बाहर निकाल दिया है। और जैसे कि मैंने अभी वीडियो में आपको दिखाया था कि पहली बात तो ये स्टार्ट होने में ही बहुत परेशान कर रही थी गाड़ी। और जब स्टार्ट कर रहा था खट सेल्फ से आवाज़ आ रही थी इसके। और बिल्कुल नई गाड़ी है, अभी आप देख लो। और मैं आपको किलोमीटर भी चेक करा देता हूँ गाड़ी के। ये गाड़ी चली है अभी कुल 12,320 किलोमीटर चली है। यहाँ आप देख लो, 12,000 किलोमीटर चली है। और इसके इंजन से इतनी गंदी आवाज़ आ रही थी कि आप गाड़ी देख लो, बिल्कुल नई गाड़ी है अभी। और बहुत ही खतरनाक आवाज़ आ रही थी और स्टार्ट होने में भी बहुत परेशान कर रही थी। तो अभी हम खोल के चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम थी इसमें, जो ऐसी परेशानी आ रही है इस गाड़ी में और इतनी नॉइस आ रही थी। तो अभी चेक करते हैं, इसको खोल लेते हैं फटाफट, फिर आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम थी। फाइनली कुछ ये है इसकी टाइमिंग, जो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो टाइमिंग के लिए ये इस पे 2 लाइन बनी हुई है, जो हमें बिल्कुल सीधी सीधी रखनी है। ऐसे दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये दोनों लाइन को ऐसे ऐसे रखना है। और एक यहाँ पे ये डॉट है, तो डॉट को ये वाली लाइन में यहाँ रखना है। तो इस डॉट को, ये वाले डॉट को इसके लेवल में करना है। और ये दोनों लाइनें सीधी रहनी चाहिए। और उस तरफ मैं दिखा देता हूँ मैग्नेट में। तो मैग्नेट में इसके यहाँ कंपनी ने एक निशान दिया है चैम्बर में, यहाँ पे। और चैम्बर के जस्ट सामने, ये वाले निशान के सामने यहाँ टी आ रही है। शायद कैमरे में उतना दिख नहीं पा रहा है ये। तो यहाँ टी है इसके लाइन के बिल्कुल सामने। और बगल में एक लाइन जो टी के बगल में होती है, अगर हम उस लाइन में कर रहे हैं तो ये गाड़ी टॉप से आउट हो जा रही है। तो टी में कर रहे हैं तो टॉप आ रहा है इसमें। तो इसको हम टी में ही करके खोलेंगे और टी पे ही करके फिर पैक करेंगे, जैसे इसकी टाइमिंग अभी है। तो अभी इसको खोल लेते हैं एक बार। तो गाइस, फाइनली अभी हमने इसका ब्लॉक भी निकाल दिया है और आप देख सकते हैं क्लच भी खोल दिया है और क्लच पूरा खोल दिया है। क्लच खोलने के बाद मैग्नेट का तो
भी सारा खोल दिया है। और इसमें जो प्रॉब्लम अभी हमें मिली है, सबसे पहली चीज़ तो जो ये पिस्टन है ये गजन पिन के अंदर सीज मारा है और ये ऐसे चलने पे बिल्कुल फ्री चलना चाहिए, तो ये बहुत ज़्यादा टाइट चल रहा है। और दूसरी चीज़, एक बार क्रैंक को रोकना। दूसरी चीज़ इसमें ये आप देखो, क्रैंक को जब हम हिला रहे हैं तो इसमें खाली साइड प्ले होनी चाहिए, आगे नीचे आगे पीछे की प्ले नहीं होनी चाहिए, मगर इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। ये आपको हिलती हुई शायद फ़ोन में दिख भी रही होगी। तो ये देखो आप, तो ये इसकी क्रैंक ख़राब है गाड़ी की, और इसकी गजन पे ये पिस्टन बहुत टाइट है इसके अंदर। तो यही प्रॉब्लम थी इसमें, तभी इसमें इंजन नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही थी और स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रही थी। और इसमें एक चीज़ मैं आपको और बताऊं तो इसमें आपको मिलेगा SCG सिस्टम देखने को। जो SCG सिस्टम होता है इसमें आपको कोई भी वन वे का गेयर वेयर कुछ नहीं मिलेगा, सीधा खाली आपको एक ये मैग्नेट कॉइल मिलेगी, पिकअप कॉइल मिलेगी, और पीछे से बिल्कुल नॉर्मल होगा ये, सीधा ये लगता है इसके अंदर, कोई भी अंदर गेयर नहीं आता है, और बस आपको मिलेगा इसमें मैग्नेट। तो खाली ये पुराना मैग्नेट है इसका, तो खाली एक मैग्नेट देखने को मिलेगा आपको इस वाले मॉडल में। इसमें किक भी नहीं है, SCG सिस्टम है, और आपको मिलेगा इसमें देखने को मैग्नेट कॉइल। बाकी कोई भी वन वे या उसका गेयर कुछ नहीं देखने को मिलेगा। तो ये सिस्टम है इस गाड़ी में। तो इसमें जो नॉइज़ थी वो मैंने आपको बता ही दी है। तो अब इसको खोल लेते हैं पूरा। खोलने के बाद क्रैंक को देखेंगे, अगर रिपेयर हो पाएगी तो रिपेयर करेंगे, नहीं तो नए डालेंगे। और बाकी ये पिस्टन भी कई जगह से ब्लॉक में भी हल्का सीज मार रहा था, तो ये पिस्टन भी हमें बदलना पड़ेगा। आप देख ही सकते हैं 12,000 किलोमीटर में गाड़ी की कैसी हालत हो रही है। तो ये सारे चीज़ें एक बार निकाल लेते हैं बाहर, उसके बाद फिर लास्ट में आपको अब साउंड सुनाएंगे गाड़ी की पैक करके। जो प्रॉब्लम थी वो मैंने बताई दी आपको। फाइनली अभी गाड़ी का सारा काम हो गया है और मैं चेक करने के लिए लाया था, चला के मैंने चेक कर लिया, गाड़ी बिल्कुल ओके है। और मैं इसकी एक बार आपको साउंड सुनाता हूँ कि गाड़ी की साउंड कैसी हो गई है। और पहले तो मैंने जब शुरू में आपको वीडियो को दिखाया था कि जब हम स्टार्ट कर रहे थे तो कैसी आवाज़ आ रही थी। तो साउंड सुनाने से पहले मैं एक बार आपको ये बता देता हूँ कि इसमें एटम क्या क्या ख़राब हो रहे थे। तो आप देख लो, इसमें शुरू में भी मैंने दिखाया था, बिना किक वाला मॉडल है, और इसमें सेल्फ मोटर भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। ISG सिस्टम लगा है इसके अंदर। और इस गाड़ी में क्या क्या हमने सामान बदला, तो हमने इसका ब्लॉक पिस्टन पूरा बदला, पिस्टन बहुत ज़्यादा कट चुका था इसका। और उसके बाद हमने इसकी क्रैंक को रिपेयर कराया है, और बाकी जितने पैकिंग वैकिंग होते हैं वो बदले। और वाल भी इसके कटे थे गाड़ी के, तो वाल बदले हमने, वाल सील बदली। और अभी गाड़ी पूरी रेडी हो गई है। और मैं एक बार आपको स्टार्ट करके इसकी साउंड सुनाता हूँ। तो एक बार चाबी ऑन कर लेते हैं और एक बार मैं स्टार्ट करता हूँ इसको। तो गाड़ी को मैंने अभी स्टार्ट कर दिया, आप चेक कर लो, गाड़ी स्टार्ट है। और आप इसकी साउंड सुन लो। तो आपने सुना, गाड़ी की साउंड बिल्कुल एक नंबर हो गई है। तो इसमें जो प्रॉब्लम थी मैंने बताई दी आपको, क्रैंक और ब्लॉक किट की प्रॉब्लम थी, तो वो काम हमने कर दिया और गाड़ी की साउंड बिल्कुल ओके हो गई है। और गाड़ी मैंने चला के भी देख ली है। तो अगर आपके साथ भी ऐसी इंजन नॉइस BS6 वाली में प्रॉब्लम आ रही हैं तो आप भी क्रैंक और ब्लॉक किट इसकी चेक कर लेना। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।